अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो आप देख रहे हैं हेल्थ केयर इन्फॉर्मेशन और आपका भाई लाया है रोज़ की तरह एक नया प्रोडक्ट। तो रोज़ की तरह रिक्वेस्ट यही है कि अगर आप नए हैं जनाब तो सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें और बेल आइकन के निशान पर क्लिक कर दें। अगर आप फेसबुक पेज देख रहे हैं तो भाई फॉलो भी कर दें, शेयर कर दें लोगों के आगे। तो मैं आज आप लोगों के जो लाया हूँ वो हमारी रोज़ के अंदर रोज़ मामूल के मुताबिक है, जो हर एक शख्स को होती है। वो खांसी है जो हर एक शख्स को तकरीबन साल में 1-2 बार होती है। तो वो खांसी है और खांसी के मुतल्लिक़ सिरप लाया हूँ। तो उसका नाम है जनाब एनकफ उसका सिरप है और 120 ml में ये है। ये IVY लीफ के फार्मूले में इस्तेमाल होता है। और ये जनाब एनकफ की स्पेलिंग क्या है? AINCUF। तो ये इसकी स्पेलिंग है। मेरे दोस्त कहते हैं यार इसको इतना आप बहुत कम दिखाते हो डब्बे को, तो कस्टमर को ज़्यादा दिखाया करो जो इसको यूज़ करना तो उसको पता चला कि क्या इसका नाम है। तो एनकैप इसका नाम है और इसकी कीमत जो है ₹175 है। आप मेडिकल स्टोर पे जाएँगे तो इसकी कीमत ₹175 आपको अदा करनी पड़ेगी। अगर आप हमारी वेबसाइट से खरीदेंगे तो आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। उसके अलावा आपको फ्री होम डिलीवरी की भी कोशिश करेंगे, या फिर आप हमारे व्हाट्सएप पे आएँगे। अगर आपको वेबसाइट पे नहीं मिलता तो वो चीज़ हम आपको प्रोवाइड करेंगे। व्हाट्सएप के ऊपर बताएँगे कि इसकी कीमत इतनी है। तो आप लाज़मी कोशिश कीजिए कि हमारी वेबसाइट से खरीदिएगा। और ये आपको खाँसी है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, इंशाल्लाह इससे आपकी खाँसी दूर हो जाएगी और आपको उससे फ़ायदा होगा। छोटी-छोटी चीज़ों के लिए आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। ये चीज़ें आप यूज़ करेंगे तो आप अपनी कीमत अच्छी खासी बचा सकते हैं। अगर आप यही चाहते हैं कि दूसरों की भी जो डॉक्टर को फीस है वो बच जाए तो वीडियो को शेयर कर देंगे ना। दुआ में याद रखना। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम।